हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम देखने वाले हैं सर्दी खांसी पर एक होम रेमेडी जो मैं अक्सर मेरे बच्चे के साथ यूज़ करती हूँ। 2 चम्मच अजवाइन लीजिए और उसके साथ 2 कली लहसुन की लीजिए। लहसुन की कली को थोड़ा सा क्रश कर दीजिए और उसको धीमी गैस पर सेक दीजिए जब तक कि अजवाइन और लहसुन का कलर चेंज नहीं हो जाता। देखिए इस तरह से। और देखिए अब अजवाइन का कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसे एक कॉटन के कपड़े पर लेंगे और उसको हम अपने बच्चे के गले में और छाती पर ऐसे पकड़ के सेक सकते हैं। देखिए, और ये ध्यान रखिए कि ज़्यादा गर्म ना हो, इससे आपके बच्चे की स्किन भी जल सकती है। आप चाहे तो अपने हाथ पर भी सेक सकते हैं और चेक कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से। अभी मेरे बच्चे को भी सर्दी और कफ हो गया है। ये मैं अक्सर अपने बच्चे के साथ करती हूँ। नहीं तो आप इसकी ऐसी पोटली बना सकते हैं और अपने बच्चे के सिरहाने इसे रख सकते हैं। इससे जब आपका बच्चा सांस लेगा तो इसकी खुशबू उसके अंदर चली जाएगी और सर्दी कफ जल्दी ठीक हो जाएगा।